तो नमस्कार दोस्तों, सभी विस्की लवर भाइयों को एक विस्की लवर की ओर से नमस्कार। और दोस्तों आप लोग देख सकते हैं आज हम लोग आप लोगों के लिए लेकर आए हैं कार्ल्सबर्ग्स एलिफेंट जो बियर है यार। ये दोस्तों एक कैन बियर है दोस्तों। इसका प्राइस है 180, छत्तीसगढ़ में इसका प्राइस है। और आप लोग देख सकते हैं एलिफेंट बना हुआ है और काफ़ी खूबसूरत सफ़ेद बॉटल है और हरे कलर में इसका नाम लिखा हुआ है, तो वाइट पे ग्रीन बहुत ही अच्छा लग रहा है। और कार्ल्सबर्ग्स एलिफेंट बियर। तो चलिए दोस्तों देरी ना करते हुए इस बियर को पोर करते हैं और इसका टेस्ट के बारे में बताता हूँ कि इसका स्वाद कैसा है। चलिए दोस्तों। तो दोस्तों थोड़ा सा पोर करते हैं इसे। सबसे पहले दोस्तों इसका कलर की अगर बात करें तो हमने 5000 का रिव्यू किया था, तो दोस्तों उसका जो कलर था वो थोड़ा सा डार्क था। और जो कार्ल्सबर्ग एलिफेंट बियर है तो दोस्तों इसका जो कलर है ये हल्का सा लाइट कलर, जैसे कि गन्ने का रस बिल्कुल उसी तरह दिख रहा है। तो दोस्तों मैं इसे टेस्ट करता हूँ और बताता हूँ इसका स्वाद कैसा है। और काफ़ी चिल्ड बियर है दोस्तों। तो थोड़ा सा भैरम बाबा के नाम से जय भैरम बाबा नीचे ज़मीन में डाल दिया जाए और इसका स्वाद लेता हूँ। तो दोस्तों क्या कहूँ, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट है इसका, चिल्ड है। और इसके पीने के बाद दोस्तों जो इसका आफ्टर टेस्ट है टंग में दोस्तों हल्का सा खट्टापन, ऐसा लग रहा है जैसे ना किसी ने इसमें ना नींबू का पानी मिला दिया हो। एक बार और टेस्ट करके देखता हूँ, काफ़ी डिफरेंट टेस्ट है इसका। वाकई में दोस्तों हल्का सा खटास है इस बियर में, बाकी बियर की अपेक्षा। जब ये इसका सिप आप लेके ख़त्म करेंगे तो आपको बिल्कुल हल्का सा आफ्टर टेस्ट आपके टंग के टिप पे महसूस होगा, हल्का सा खटासपन। काफ़ी अच्छी बियर है दोस्तों। 180 में कैन बियर है और इसका साइज़ क्या है तो दोस्तों 500 ml का है ये। आप लोग यहाँ देख सकते हैं, इस जगह पे मेजर है 500 ml दिख रहा होगा। तो आधा लीटर का है दोस्तों और इतना ज़बरदस्त टेस्ट है दोस्तों, मैं तो कहूँगा दोस्तों। तो दोस्तों हमने जो 5000 का बियर का रिव्यू किया था उसका एक अलग ही टेस्ट था और इसका टेस्ट है तो क्या कहेंगे, तो बहुत ही ज़बरदस्त है। तो दोस्तों आप लोग इसे लाएं और ट्राई करें, तो काफ़ी अच्छी बियर है, मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी। और आप लोगों को कैसे लगी पीने के बाद ये बियर कमेंट करके अवश्य बताइएगा। तो दोस्तों अब चाहेंगे आप लोगों से इजाज़त। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे से बियर या फिर किसी दूसरे विस्की की रिव्यू के साथ। तो बाय बाय दोस्तों, थैंक यू।